ये जलालपुर पीर वाला का इलाका है और ये यहाँ पर पहले कभी पानी नहीं आया। जो बुज़ुर्ग बताते हैं, जो उन्होंने अपने बुज़ुर्गों से सुना, उसके मुताबिक वो कह रहे हैं 150-200 साल में कभी पानी यहाँ पर नहीं आया। जलालपुर पीर वाला की ये शुमाल मशरक़ी साइड है और यहाँ पर ये रेत का, यहाँ पर रेत है, सारी ज़मीन के अंदर रेतली ज़मीन है और रेगिस्तान है उसके अंदर। अब ये समंदर बना हुआ है, रेत के रेगिस्तान। अब ये समंदर का मंजर पेश कर रहा है जलालपुर पीर वाला। आज 17 तारीख़ है सितंबर की और ये सूरत हाल है।